एक बार की बात है, एक शहर में बहुत मशहूर जासूस था, डॉगू भौकाल वाला। सूट बूट में रहता, टोपी लगाता और हाथ में हमेशा एक बड़ा सा मैग्नीफाइंग ग्लास लिए घूमता। बारिश में भीगते हुए गली में चल रहा था, अचानक रुक गया। चुराया गया पाव भाजी प्लेट यहीं से गुजरी है। पीछे से एक बिल्ली बोली, क्यों भाई, तुम्हारे पास नाक है या नाश्ता ढूंढने वाली मशीन? डॉगू बोला, शांत रहो। उसने सूंघा, मामला जमीन देखी, फिर कहा, और फिर क्या, पूरा मोहल्ला हंसी से लोटपोट। डॉगू तो केस हल करने चला, पर लोगों ने उसके लिए पाव भाजी डिटेक्टिव का नाम रख दिया।